الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا وحبيبنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون وقال النبي صلى الله عليه وسلم من صام رمضان ثم أتبعه ستا من شوال كان كصيام الدهر أو كما قال عليه الصلاة والسلام صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين ایک مرتبہ پیارے آقا جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ذات اقدس پر درود پاک کا نذرانہ پیش کریں۔ اللهم صل علی محمد فی اول کلامنا اللهم صل علی محمد فی اوسط کلامنا اللهم صل على محمد في آخر كلامنا اللہ رب العزت کا بے انتہا احسان اور کرم ہے کہ اس اللہ نے ہم سب لوگوں کو رمضان جیسا مبارک اور فضیلت والا مہینہ عطا فرمایا تھا، جس مہینے کی سلامتی کے لیے، جس مہینے کی برکتوں کو حاصل کرنے کے لیے سرور کونین محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم دو مہینے پہلے سے دعا مانگا کرتے تھے۔ اللہم بارک لنا فی رجب و شعبان و بلغنا رمضان، اے اللہ رجب اور شعبان کے ان دو مہینوں میں برکتیں عطا فرما اور عافیت کے ساتھ رمضان میں داخلہ نصیب فرما۔ تو اللہ کے فضل و کرم سے ہم بھی یہ دعا مانگتے تھے، اللہ نے ہماری یہ دعا سن لی، قبول فرما لی اور ہم سب لوگوں کو رمضان جیسے برکت والے مہینے میں داخلہ نصیب فرمایا۔ پھر اللہ نے رمضان تو دیا، ساتھ میں رمضان کے پورے مہینے کے روزے رکھنے کی اللہ نے توفیق عطا فرمائی، حالانکہ یہ رمضان بہت گرمی میں آیا تھا، سخت دھوپ تھی، بغیر روزے والے لوگ پریشان تھے، اس کے باوجود اللہ نے سوچتے تھے کہ کیسے 14 گھنٹے کیسے بغیر پیاس اور بھوک کے رہیں گے، کیسے ہم جی پائیں گے کھانا کھائے بغیر اور پانی پیے بغیر، لیکن اللہ نے اتنا عافیت کا، اتنا آسانی کا معاملہ فرمایا کہ اب ہم کہتے ہیں کہ کیسے مہینہ گزر گیا، ہم کیا کہتے ہیں کیسے رمضان کا اتنا بہترین مہینہ اتنے عافیت سے کیسے گزر گیا، تراویح کا پڑھنا، قرآن کریم کی تلاوت کا کرنا اور زکوٰۃ اور خیرات کا کرنا، اسی طرح رمضان کے پورے مہینے کے روزے رکھنا، یہ اللہ کی توفیق کے بغیر نہیں ہو سکتا تھا، اللہ کی توفیق کے بغیر نہیں ہو سکتا تھا، یہ ہمارے بس کی بات نہیں ہے، یہ ہمارے
बस में है नहीं कि हम इतनी सख्त इबादत कर सकें, लेकिन अल्लाह ने उस सख्त घड़ियों को हमारे लिए आसान घड़ियाँ बना दिया। अल्लाह का शुक्र अदा करना चाहिए। दूसरी बात यह है कि रमज़ान चला गया, अल्लाह है, रमज़ान चला गया, कुरान करीम है, रमज़ान मुबारक चला गया, लेकिन नमाजें हैं। देखो ना, रमज़ान में तकरीबन चार जुमाएँ एक बजे से पहले मस्जिद खचाखच भरी रहती थी, एक बजे से। मैं यूँ सोच कर आता था कि रोज़ा है, रोज़े की हालत में ज़्यादा बात नहीं करेंगे, प्यास लग गई तो बीच में पानी भी नहीं पी सकते, ये सोच कर आता था। लेकिन जब मजमे के इतने शौक को और जज्बे को देखता था तो बैठने पर, उठने से पहले यहाँ पर बैठने पर मजबूर हो जाता था। जैसे ही चांद नज़र आ गया रमज़ान का, मस्जिदें खाली हो गई। सिर्फ यहाँ की बात नहीं कर रहा हूँ, अक्सरियत का यही हाल है, अक्सरियत का यही हाल है। शेखुल हिंद रहमतुल्लाह अलैह से किसी ने पूछा था, कहा कि हजरत हमारी नमाज जो हम पढ़ते हैं, हमें कैसे मालूम होगा कि हमारी नमाज कबूल होगी? तो हजरत ने फरमाया कि अगर तुम जोहर की नमाज पढ़ के निकल जाओ और फिर दोबारा अल्लाह आपको मस्जिद में ले आए असर की नमाज पढ़ने के लिए, तो समझ जाओ कि अल्लाह ने आपकी जोहर की नमाज कबूल कर ली। उसको कबूल करके अल्लाह ने असर में दोबारा तुमको बुलाया। फिर अगर तुमको मगरिब में अल्लाह ने दोबारा बुलाए, तो समझ जाओ कि अल्लाह ने आपके असर की नमाज कबूल कर ली। इसी तरह अगर कोई बंदा रमज़ान में रोज़े रखता है, नमाजें पढ़ता है, कुरान करीम की तिलावत करता है, लेकिन जैसे ही रमज़ान ख़त्म, सारी इबादतें ख़त्म, सोचो समझो कि फिर हमारी इबादतों का क्या हाल है? कुछ तो कहीं ना कहीं कोताही और कमी रही होंगी जो अल्लाह ने कबूल नहीं की। अगर जो इबादतें रमज़ान में करता था वही इबादतें रमज़ान के बाद भी चल रही हैं, तो समझ जाओ कि रमज़ान की इबादतें क्या हो गई, कबूल हो गई है ना। एक बंदे ने बहुत अच्छी बड़ी बात कही है, मन कान याबुदु रमज़ान, यानी उसने हजरत अबू बकर सिद्दीक के जुमले पर अपना जुमला इस्तेमाल किया। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का जब इंतकाल हुआ था, उस वक्त में तमाम सहाबा की हालत गैर थी, कोई अपने आपे में नहीं था, होश खो बैठे थे सहाबा। इतना बड़ा हादसा, इतना बड़ा गम उन्होंने जिंदगी में इससे पहले कभी नहीं देखा। तो हजरत अबू बकर सिद्दीक जब आए, उन्हें पता चला कि अल्लाह के रसूल दुनिया से तशरीफ ले गए, मक्कतुल मदीनतुल मुनव्वरा में आए, मस्जिद नबवी में तशरीफ ले गए और हुजरे आयशा में चले गए। अल्लाह के रसूल की पेशानी का बोसा लेकर मस्जिद में आए, सहाबा को संभाल रहे, कोई समझ नहीं रहा, कह रहे आयतें पढ़ पढ़ के सुना रहे, अल्लाह के रसूल की बातें सुना रहे, लेकिन गम इतना ज़्यादा था कि किसी को समझ ही नहीं आ रहा है। बिलाखिर हजरत अबू बकर सिद्दीक मिंबर रसूल पर खड़े हो गए और लोगों से मुखातब करके कहा कि ए लोगो, मन कान याबुदु मुहम्मदन कद मुहम्मदन कदमात फकदमात, जो मोहम्मद की पूजा करता था सुन लेना कि मोहम्मद दुनिया से चले, उनका इंतकाल हो गया। मन कान याबुदुल्लाह फइन्नल्लाह हय्युन ला यमूत, जो अल्लाह की परस्तिश करता था, जो अल्लाह की पूजा करता था, जो अल्लाह की इबादत करता था, वो सुन लेना कि वो अल्लाह आज भी जिंदा है और हमेशा जिंदा रहेंगे। तो इसी जुमले पर उसने फिट किया, मन कान याबुदु रमज़ान फइन्न रमज़ान कद रहल, जो शख्स रमज़ान की इबादत करता था सुन लेना कि रमज़ान चले गए। मन कान याबुदुल्लाह फइन्नल्लाह हय्युन ला यमूत, जो अल्लाह की इबादत करता था वो अल्लाह आज भी जिंदा है, रमज़ान के बाद भी हमेशा, बल्कि हमेशा हमेशा रहेंगे। रमज़ान गया, अल्लाह बाकी है, रमज़ान गया कुरान बाकी है, रमज़ान गया नमाजें अभी भी क्या हैं बाकी है। ये हमसे बहुत बड़ी गलती हो जाती है, माहौल में ये गलतफहमी इतनी आम हो चुकी है। मस्जिदें वीरान, बच्चे आपस में चर्चा करते हैं
अरे वो लोग कहाँ चले गए जो हमको रमजान में सफों के बीच में से खींच के पीछे निकाला करते थे, वो कहाँ गए आज नजर नहीं आ रहे। मस्जिदें भी कहती होंगी, ए अल्लाह वो लोग कहाँ गए जिन्होंने रमजान के चांद को देखकर मुझे आबाद किया और शव्वाल के चांद को देखकर मुझे वीरान कर दिया, वो कहाँ चले गए। वो पुकार पुकार के अल्लाह से कहती होंगी ना, ये नहीं होना चाहिए। आज मुल्क के हालात बद से बदतरी की तरफ चले जा रहे हैं, मुसलमान कमजोर से कमजोर होता चला जा रहा है और अपने आप को मजलूम समझ रहा है, इसलिए समझ रहा है कि इस पे जुल्म हो रहा है। इसके बावजूद अगर हम होश के नाखून न चबाएं, उसके बावजूद अगर हम बेदार न हुए तो हमारा मुस्तकबिल अंधेरे में होगा। किस में होगा? अंधेरे। मुस्तकबिल का मतलब हमारी नस्लों के लिए। आज हमारे लिए ये सारे चैलेंजेस आ रहे हैं तो सोचो हमारी नस्लों के लिए कैसे हालात आएंगे। तो मस्जिदों से जुड़े, मस्जिदों को आबाद करें। मस्जिदों में आएंगे तुम्हारी ईमान की सिफात बढ़ेगी, लोगों की हिम्मत नहीं होंगी आपके ईमान पे उंगली उठाने की, आपके इस्लाम पर, इस्लाम के अहकाम पर उंगली उठाने की किसी की हिम्मत नहीं होगी। सबसे पहले तुम तो क्या बने? नमाजी तो बने। क्या बने? नमाज। कहने वाले ने कहा है ना कि तोड़ने वाले खुद बनाएंगे मस्जिदें, पहले तू क्या बन जा? नमाजी बन जा। नमाज पढ़ते हैं नहीं, फिर मस्जिदों पे जो उंगलियां उठाता है उसके बारे में दिल में बुरा लगता है कि यार ये मस्जिदों के बारे में बोलता है। खुले रहकर भी क्या तीर मारा है? मस्जिदें खुले रहकर भी क्या तीर मारा है बताओ? हाल वही है ना, जब हमें नमाज पढ़ना ही नहीं है मस्जिद में आके, जुमा वाले नमाजी और रमजान रमजान वाले नमाजी बनना है, ये अल्लाह को मकसूद है। सहाबा के जमाने में मुनाफिक की भी हिम्मत नहीं होती थी कि वो नमाज छोड़ दे। किसकी? मुनाफिक की हिम्मत। आज हम अपने आप को मुसलमान कहलाने वाले नमाजों पे नमाजें छोड़ते, पांचों वक्त की नमाजें छोड़ते, पेशानी पे जू भी नहीं रहती है, एहसास भी नहीं होता है कि आज मैं कितने बड़ी नियामतों से महरूम हो गया, कितना बड़ा जुर्म मैंने किया है, कितना बड़ा खसारा अपने आप ने उठाया है, एहसास भी नहीं होता है। नहीं होता है ना। रमजान चला गया, रोजे अभी भी बाकी है। रोजे क्या है? अभी भी बाकी है। हाँ, फर्जियत खत्म हो गई रमजान के महीने में, रोजा रखना जो फर्ज है उसकी फर्जियत खत्म हो गई, वरना रोजे रखना तो बाकी है। पूरे साल रोजे रख सकते हैं पांच दिनों के अलावा, पांच ईद उल फितर, ईद उल अज़हा और अय्याम तशरीक जो बकरीद के बाद के तीन दिन होते हैं, ये पांच दिनों के अलावा मुकम्मल पूरे साल रोजे रखना जायज है, बल्कि सवाब है, अच्छी बात है। अल्लाह के रसूल ने फरमाया कसरत से रोजे रखा करो, सेहत अच्छी रहेगी। क्या रहेगी? सेहत। और जा बजा अल्लाह के रसूल ने रोजों की फजीलतें भी बयान फरमाई, बल्कि प्रैक्टिकली एतबार से करके भी बताया है। मुहर्रम आया तो उसमें भी रोजे हैं, अरफा का वक्त आया तो उसमें भी रोजे हैं, और अल्लाह के रसूल हर महीने अय्याम 20 के रोजे रखा करते थे। अय्याम 20, 13, 14, 15 इस्लामी महीने, इस्लामी और तारीख के एतबार से। और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मामूल मुबारक था कि पीर और जुमेरात को रोजा रखा करते थे। ये रोजों की कसरत है। जो इंसान जितने कसरत से रोजा रखेगा, कल कयामत के दिन अल्लाह उसको एक स्पेशल दरवाजे से दाखिल करेंगे जिसका नाम होगा बाबू रैयान। क्या नाम होगा? बाबू रैयान। और जिस तरह से नफली नमाजों का सवाब है, नफली नमाजों के फायदे हैं कि अगर फर्ज नमाजों में कुछ कोताही कमी रह जाए तो अल्लाह नफली नमाजों से उसकी कमी पूरी करेंगे, तो इसी तरह नफली रोजों के भी फायदे हैं कि अगर फर्ज रोजों में कुछ कोताही और कमी रह जाए तो अल्लाह नफली रोजों से उसकी क्या करेंगे? भरपाई करेंगे। अभी रमजान के बाद अभी जो महीना चल रहा है, ये महीना किसका है? शव्वाल का महीना है। शव्वाल के महीने में भी अल्लाह के रसूल ने सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रोजा रखने की फजीलत बयान फरमाई। शाबान के बारे में भी आता है, अम्मी कहती है कि जितने कसरत से अल्लाह के रसूल शाबान के महीने में रोजा रखते हैं उतना रमजान के अलावा, जितना शाबान में रोजा रखते हैं उतना पूरे साल में किसी महीने में इतने कसरत से रोजा नहीं रखते। मतलब रोजा रखना ही अच्छी बात है। रोजा रखना क्या है? ये अच्छी बात है। अल्लाह को भूखा रहना पसंद है। एक तो जो
معاشرے میں بھوکے لوگ ہیں, پیسے لوگ ہیں, جو غریب طبقہ ہے, وقت پر جنہیں کھانا پانی نہیں ملتا ہے, اس کا احساس ہمیں کب ہوگا؟ جب ہم خود پیسے ہوں گے, جب خود ہم بھوکے رہیں گے تب ان کا احساس ہوگا. ایک تو یہ فائدہ ہے. دوسرا, جتنا انسان روزہ رکھے گا اتنا اس کا نفس جو ہے نا ٹھنڈا رہے گا, گناہوں کی طرف مائل نہیں کرے گا. انسان کا نفس جب بھوکا رہتا ہے نا, جسم بھوکا رہتا ہے, تو انسان خواہش نفس کی طرف متوجہ نہیں ہوتا ہے, اس کا جسم اس کی طرف مائل ہی نہیں ہوتا ہے. اتنا انسان اپنے آپ میں کمزور محسوس کرتا ہے روحانی اعتبار سے بھی کہ وہ گناہ نہیں کر سکتا ہے. وہ گناہ اللہ کے رسول نے اسی لیے تو جوانوں سے فرمایا, یا معشر الشباب انتم الباء فلیتزوج, اے نوجوانوں کی جماعت, اگر اللہ نے تم میں استطاعت دی ہے اور تم بالغ ہو گئے تو تمہیں چاہیے کہ کیا کرو, فلیتزوج, نکاح کرو. کیا کرو؟ اگر فانه اغض للبصر واحسن للفرج, اس لیے کہ نکاح یہ نظروں کی حفاظت کرواتا ہے اور شرمگاہوں کی حفاظت کرواتا ہے. فَإِن لَمْ يَسْتَطِعْ, اگر آپ نکاح کرنے کی استطاعت نہیں رکھتے ہیں, آپ میں اتنی طاقت نہیں ہے مالی اعتبار سے یا جسمانی اعتبار سے, یا وہ حالات ایسے نہیں کہ تم نکاح نہیں کر سکتے, تو فَلْيَصُمْ, تمہیں چاہیے کہ کیا کریں, روزے رکھے کثرت سے. نوجوانوں سے اللہ کے رسول نے خطاب کر کے فرمایا, جس کا نکاح نہیں ہو گیا اور عمر بیتتی جا رہی ہے تو ایسوں کو چاہیے کہ وہ کیا کریں, روزے رکھے. یہ روزہ بھی انسان کو کیا کرتا ہے, گناہوں سے بچاتا ہے. کیا کرتا ہے؟ گناہوں سے بچاتا ہے. اسی لیے رمضان چلا گیا, اس کی ایک الگ فضیلت ہے, اس کے ایک الگ مرتبہ ہے, اس کی ایک الگ شان ہے, اور وہ سال میں ایک دفعہ آتا ہے اور چلا گیا اور انشاءاللہ آئے گا. دعا کرتے ہیں کہ اللہ ہمیں وہ بھی نصیب فرمائے. لیکن رمضان جانے کے بعد ہم اپنی زندگی کو بدلے نہیں, اپنی معمولات زندگی کو کیا نہ کریں, بدلے نہیں, اپنی اوقات میں نہ آ جائیں کہ اب رمضان چلا گیا میں جو چاہوں وہ کروں. نہیں, ہم جو چاہے وہ نہیں کر سکتے, اس لیے کہ ہم پیدا ہونے سے لے کر موت تک اللہ کے پابند ہیں. ہمارے گلے میں اسلام کا توڑ ڈالا گیا ہے, ہماری پہچان مسلمان سے ہوتی ہے, پاسپورٹ پہ لکھا گیا ہے کیا نام ہے, کیا اس کا ریلیجن ہے, کیا ہے اس کا مذہب, کیا لکھا ہوا ہے, مسلمان. کل قیامت کے دن انشاءاللہ ہمارا نام بھی مسلمان میں ہوگا, اللہ کی ذات سے امید ہے. بولو نا انشاءاللہ. پاسپورٹ پہ رہنے سے کوئی کامیاب نہیں ہوتا, تم تو کچھ بھی چھاپ دو گے اس میں, آدھار کارڈ اور پین کارڈ میں جو چاہے من چاہے اس کے اوپر ریلیجن لکھ دو گے. لیکن جو کل قیامت کے دن ہمارے رجسٹر میں اگر مسلمان لکھا گیا, یہ ہم کامیابی کی علامت ہے, تب جا کے ہم مانیں گے کہ ہم کیا ہو گئے, کامیاب ہو گئے. تو رمضان کے بعد ہم نے اپنے آزادی کا اظہار کر لیا اور اسلام کا توڑ گلے سے نکال دیا. یہ نہیں ہونا چاہیے, یہ نہیں ہونا چاہیے. جس طرح سے رمضان میں ہمدردی, محبت, عبادات, زکات کا ایک وقت ہے نکل گیا, خیرات, صدقات, روزے ہیں, نمازیں ہیں, تلاوت قرآن ہیں, بہت سارے ایسے گھروں میں ہیں رمضان جیسے ہی ختم ہو جاتا ہے جزدان کے اندر قرآن کریم کو لپیٹ کے الماری میں اٹھا کے رکھ دیتے ہیں. اب کیا ضرورت ہے اس کی؟ کب کھولیں گے؟ رمضان میں کھولیں گے. رمضان کے بعد ایک معمول بناؤ اپنا. سب سے پہلے تو قرآن کریم کی تلاوت کا معمول, بھلے 10 منٹ کیوں نہیں لگتے, ایک رکوع پڑھ لو, کم سے کم ایک رکوع ہی پڑھ لو, لیکن پڑھنا ضرور ہے, چھوڑو نہیں اسے. کیا نہ کرو, خدا را اسے چھوڑو نہیں. اپنے گھر کا ماحول دینی ماحول بنائیں, بیوی سے پوچھیں کہ آج کتنا پڑھا ہے, بچے سے پوچھیں کہ آج کتنا پڑھا ہے. قرآن پڑھنے نہیں آتا ہے یہ ایمان والوں کو جستا ہی نہیں ہے. یہ ایمان والوں کو سب آتا ہے لیکن نہیں آتا ہے تو کیا نہیں آتا ہے؟ قرآن نہیں آتا ہے, بہت بے شرمی کی بات ہے. عمریں بیتتی جا رہی ہے, موبائل ابھی لانچ ہو گیا, اتنا مشکل چیز ہے, اس کے باوجود بھی چلانا آسان ہے, اس کے باوجود بھی چلانا کیا ہے, لانچ ہو گئے کتنے سال ہو گئے اسے, کتنے سال ہو گئے 10 سال 15 سال جو بھی ہیں, ابھی لانچ ہوا ہے نا, یہ 1443 سال ہو گئے اس قرآن کو لانچ ہو گئے. لیکن افسوس کی بات ہے کہ ہمیں معلوم نہیں ہے اس ایپ میں کیا ہے, یعنی اس سورے میں کیا ہے اور اس سورے میں کیا ہے, اس بارے میں کیا ہے. آج نیا ایپ لانچ ہو تو فوراً اس کی مارکیٹنگ شروع ہو جاتی ہے,
दूसरों को बताया जाता है इसका इतना फायदा है, घर बैठे शॉपिंग करो, घर बैठे सामान आ जाता है, और इसमें इतने इतने बेनिफिट है, इसके अंदर इतने टक्के डिस्काउंट मिलता है, इतना खुश। ये भक्ति चीज है, कुरान के इससे करोड़ों करोड़ों गुना फायदे है। ये जज्बा होना चाहिए। ये सूरत में अल्लाह ने क्या कहा, इस बारे में अल्लाह ने क्या कहा, इस आयत में अल्लाह ने क्या कहा, अल्लाह मुझसे मुखातिब कर रहे हैं, अल्लाह क्या कहना चाहते हैं, अल्लाह क्या कहना चाहते हैं, ये भी हमारा जज्बा होना चाहिए। होना चाहिए कि नहीं होना चाहिए बताओ ना, ये अफसोस की बात है कि नहीं। हालांकि मोबाइल वाले बोल रहे कि बड़ा मुश्किल है, वो आसान हो गया, और जिस अल्लाह ने कुरान को उतारा वो अल्लाह कह रहे हैं वलकद यस्सरना कुरान लिज़्ज़िक्री फहल मिन मुद्दकिर, मैंने कुरान को उतारा है समझने पढ़ने वालों के लिए आसान। कैसा उतारा है, फिर भी समझते नहीं, फिर भी पढ़ते नहीं। तो आज इस मजमे में जितने बैठे हैं, इरादा करें कि इंशाअल्लाह जिसको नहीं आता है कल ही से कुरान सीखने की कोशिश करेंगे, करेंगे ना। मैं हर साल बोलता हूँ, रमजान के बाद वाला जो जुमा होता है ना, किसी को याद होगा ये पहला जुमा मेरा, ये लफ्ज फिक्स होता है अल्लाह के वास्ते जिनको कुरान पढ़ना नहीं आता है वो वक्त निकाल कर, तुम वक्त नहीं निकालेंगे ना, जिस दिन अल्लाह ने वक्त निकालने का सोचा है ना तुम्हारे लिए, इतना बेबस हो जाओगे कि फिर अपने घर वालों के लिए और अपने जात के लिए भी वक्त दे नहीं पाओगे। अपनी मर्जी पर अल्लाह ने रखा है हमारे इख्तियार में, तो उसको अच्छी जगह इस्तेमाल करो। बहुत से लोग 15 मिनट लगते हैं, 15 से 20 मिनट किसी के पास बैठ के कुरान सीखने, सबक लेने के लिए। तो जिसको नहीं आता है कल से सीखने की कोशिश करेंगे इंशाअल्लाह। हम मुसलमान हैं ना, हाथ उठा के बताओ कि अल्हम्दुलिल्लाह हम मुसलमान हैं। कौन कौन मुसलमान है, और कौन चाहता है कि कल कयामत के दिन मुसलमानों की फहरिस्त में हमारा नाम लिखा जाए। जब चाहते हैं तो इस्लाम वाले जो आमाल हैं, इस्लाम वाले जो काम हैं, जो अल्लाह ने हमको मुखातब करके कहा है वो करना पड़ेगा। वो क्या करना पड़ेगा, उसके लिए कोशिश करना पड़ेगा। चार लोगों के सामने अगर किसी ने हमसे पूछ लिया कि तुम्हारा नाम क्या है, हम कहोगे मेरा नाम अब्दुल रहमान है, अब्दुल रहीम है, मेरा नाम सलीम है, मेरा नाम फुला है, मुसलमान नाम इस्तेमाल करेंगे। अच्छा फिर कुरान करीम में पर्दे का मसला क्या लिखा हुआ है बताओ, ये पर्दे का जो टॉपिक जो छिड़ा हुआ है हिंदुस्तान के अंदर, बताओ तुम्हारे अल्लाह ने क्या कुरान में बताया हुआ है। नहीं मालूम हमें, हमें नहीं मालूम। जब नहीं मालूम है तो छोड़ दो ना पर्दा, वो यही कहेगा फिर तुम क्या कहोगे। तुम्हारे पास कुछ तो मांगता ना, अल्लाह ने हालांकि उतारा है लेकिन हमें पढ़ना ही नहीं है। हमें हमारे मोबाइल में 3 महीने का रिचार्ज मारा हुआ है फिर भी दूसरों के पैसे बैलेंस लेके काम चला रहा है। 3 महीने का रिचार्ज, पूरी जिंदगी कयामत तक के लिए अल्लाह ने कुरान उतारा है, उसके बावजूद दूसरों के पास से क्या है, जिंदगी गुजारने के तरीके सीख रहा है कैसे गुजारी जाए। दूसरों को देख रहा है कि हाँ क्या बात बोला है उसने, मेरे अल्लाह ने उससे कई गुना ज्यादा अच्छी बात बोला है, वो समझ में नहीं आ रहा है। समझ में इसलिए नहीं आ रहा है कि हमने उसको बोले बहुत मुश्किल है। अंग्रेजी बहुत आसान हो गई, अंग्रेजी इतने बड़े बड़े बुक्स पढ़ना उसके लिए बच्चों के लिए आसान हो गया। बाप बैठा है, बेटा 12, 13, 14 साल का बेटा है, सामने बैठ के अंग्रेजी में इतना मुश्किल वर्ड है, इसमें इतनी मुश्किल किताबें हैं, सामने बैठ के चाट डालता है और बाप फक्र से देखा मेरा बेटा इंग्लिश पढ़ता है। वो पढ़ना आसान क्यों आसान हो गया, क्योंकि बाप ने मेहनत किया, माँ ने मेहनत की, खानदान ने मेहनत किया, बच्चा पैदा होने के बाद से जब बोलने लग गया उस वक्त से लेकर बाप ने सोचा कि मेरा बेटा इंग्लिश सीखे, बोले और आगे पढ़े, ये कोशिश करते करते यहाँ तक कि बेटा इंग्लिश बोलने वाला, समझने वाला और समझाने वाला बन गया। और हमारे बेटे को कायदा भी पढ़ने नहीं आता, कुरान भी पढ़ने नहीं आता, बाप भी बूढ़ा हो गया और बेटा भी बूढ़ा हो गया, बूढ़ा होने के करीब करीब है, दोनों को भी कुरान पढ़ने नहीं आता है। क्या होगा, ऐसी जिंदगी खत्म, फिर न जनाजे की नमाज पढ़ा सकता है बेटा और न मरने के बाद बाप के लिए दुआए मगफिरत कर सकता है, क्योंकि पढ़ने ही नहीं आता है ना, पढ़ने ही नहीं आ रहा है। जाएगा फिर वही कुल औज़ु रब्बिल फलक और वही 2 सूरतें बख्श के आएगा, रोज दाल चावल खाने अच्छा लगता है, सुबह शाम वही भेज रहा है। कुरान पढ़ के बख्शो, सूरह मुल्क पढ़ के बख्शो, सूरह सिद्दा पढ़ के बख्शो, सूरह यासीन पढ़ के बख्शो, लेकिन पढ़ के बख्शेंगे कब, कब आएगा कब ना, उसको आने के लिए अल्लाह ने आज मौका दिया है बराए मेहरबानी। बड़े अदब से कह रहा हूँ, जवानों से खास तौर पे कुरान को सीखने की कोशिश करें, करेंगे ना। और जिनको आता है वो अब क्या करेंगे,
मामूल बनाएंगे 24 घंटे में एक टाइम, थक हार के जब घर पे आएंगे वजू करके खाना खाने से पहले या खाना खाने के बाद सोने से पहले 10-15 मिनट कुरान खोलकर पढ़ेंगे पढ़ेंगे इंशाअल्लाह। ये मामूल बनाओ, जिंदगी में बरकतें आएंगी, जिंदगी में चैन सुकून राहतें आएंगी। वो मुअज्जज़ते जमाने में मुसलमान होकर और हम खार हो गए, जलील हो गए तारीख कुरान होकर। आज हम जो उम्मत मुस्लिमा जिल्लत का शिकार है, इसकी वाहिद वजह क्या है? हमने कुरान को छोड़ा हुआ है। क्या किया है? कुरान को छोड़ा हुआ है। इसीलिए कुरान को जिसको नहीं आता है वो सीखे, जिसको आता है वो पढ़ना शुरू करे, करेंगे ना इंशाअल्लाह अल्लाह अमल की तौफीक अता फरमाए। दूसरी और आखिरी बात, शव्वाल का महीना चल रहा है, मुस्लिम शरीफ की रिवायत है, हजरत अबू अय्यूब अंसारी रजी अल्लाह अन्हु इस हदीस के रावी हैं कि अल्लाह के रसूल ने फरमाया, मन साम रमजान, जिस शख्स ने रमजान के रोजे रखे, ثم اتبعه ست من شوال, फिर उसके बाद शव्वाल का महीना आ जाए और शव्वाल के महीने में 6 रोजे रखे, कितने रोजे? शव्वाल के 6 रोजे रखे, कान कसियामी दहर, अल्लाह उसको पूरे जमाने पूरी जिंदगी रोजा रखने का सवाब अता फरमाएंगे। 1 महीने के रोजे और उसके बाद 6 दिन के रोजे, दोनों को मिलाए अल्लाह उसको पूरी जिंदगी रोजा रखने का सवाब अता। हर साल ये मामूल जिसका रहा, अल्लाह कल कयामत के दिन जब उसको उठाएंगे तो उसका नामे अमाल और उसका शुमार ऐसे लोगों में होगा जो पूरी जिंदगी रोजा रखकर आए हो, पूरी जिंदगी खाओ पियो। और नामे अमाल किसमें लिखा गया? नामे अमाल में नाम रजिस्टर किसमें हुआ? रोजेदारों में हुआ। सस्ता सौदा है ना, सस्ता सौदा। मन जाअ बिल हसनति फलहु अशरु अमसालिहा, अल्लाह के रसूल ने फरमाया कि अगर कोई कुरान करीम की आयत है कि जो बंदा 1 नेकी लेकर आएगा अल्लाह उस 1 नेकी के बदले 10 नेकी अता फरमाएंगे, 1 नेकी के बदले कम से कम 10 नेकी अता फरमाएंगे, ज्यादा जितना इखलास होगा उसकी कोई हद नहीं। कम से कम 1 नेकी के बदले अल्लाह का वादा है, अल्लाह कितने नेकी देंगे? 10 नेकी अता फरमाएंगे। तो 30 रोजे, 30 दाएं 300, और 6 रोजे 6 दाएं 60, कितने हो गए? 360, गोया कि उसने 360 यानी पूरा साल रोजा रखा। अभी हर साल यही करता रहा तो हर साल गोया कि उसको 360, इस्लामी एतबार से 360 दिन होते हैं, तो अल्लाह उसको 360 दिन रोजा रखने का सवाब अता करेंगे। कितना आसान। दूसरी बात, ये रोजा मुस्तहब है, आफियत से अगर रख सकते हैं तो रखें। फजीलत बताई, तरगीब बताई, जिसे कहते नहीं कहे भाई इसमें इतने सारे फायदे हैं, अगर कैपेसिटी है लेने की तो ले लो, नहीं तो कोई मसला नहीं, ठंडी में रखो, लेकिन उसकी ये फजीलत नहीं होगी, उसकी ये क्वालिटी नहीं होगी। अगर रख सकते हैं, फर्ज रोज़ा एक फर्ज का दर्जा रखता है और उसमें अल्लाह की मदद आती है और इंसान एक सोच एक माहौल बना हुआ रहता है कि सभी रोज़ा रख रहे हैं, इसलिए उसके लिए रोज़ा रखना आसान हो जाता है। जैसे मिसाल के तौर पर एक बंदे का एक्सीडेंट हो गया, एक ही बंदा है, गिर गया, उसको चोट लग गई, सब लोग खड़े हैं दाएं बाएं, चोट हालांकि छोटी सी है लेकिन अकेला है ना चोट लगने वाला, वो अकेला बंदा है जिसको लगी है, इतना चिकरा इतना चिकरा इतना चिकरा है, क्यों चिकरा है कि वो देख रहा है कि सब सही सलामत है, मैं अकेला जख्मी हूँ तो उसको तकलीफ ज़्यादा होगी। लेकिन एक जगह पे पूरा एक बड़ा हादसा आ गया और सभी उस हादसे में क्या हो गए? जख्मी हो गए, कम से कम 100 200 300 लोग जख्मी हो गए। अभी किसी का हाथ भी टूटा होगा ना वो हिम्मत से खड़ा रहेगा, क्योंकि मैं अकेला थोड़ी गिरा हुआ है, सामने वाला भी तो गिरा है, उसका सर फूटा है, मेरे मुझे सिर्फ हाथ टूटा है, उसका सर फूटा है, किसी का पैर टूटा हुआ है, सबको अलग अलग जख्म आए हुए। तो मुसीबत में जब सब मुब्तला हो जाते हैं तो मुसीबत क्या हो जाती है? हल्की हो जाती है, हल्की लगती है ना। इसी तरह वो जो अभी पेट्रोल का भाव बढ़ा है, अपने अकेले के लिए थोड़ी बढ़ा हुआ है, सबके लिए बढ़ा हुआ है, हिंदुओं के लिए भी और मुसलमानों के लिए भी और सिख के लिए भी। तो सिर्फ मुसीबत हम पर नहीं आई है, सब पे आई है। तो रमजान का रोजा ये सब रखते हैं, इसलिए रखना क्या हो जाता है? आसान हो जाता है। भाई इसको भी रोजा है, ये भी तो भूखा है, ये भी तो तकलीफ उठा रहा है, मैं अकेला थोड़ी उठा रहा हूँ। तो सब जब रोजा रखते हैं तो वो रोजा रखना आसान हो जाता है। अभी शव्वाल के महीने में रोजा सब नहीं रखते, कोई कोई रखता है जिसको अल्लाह तौफीक देता है, इसके लिए वो थोड़ा मुश्किल और भारी अमल लगता है।
तो अगर बहुत ज्यादा गर्मी का महीना है, अगर किसी को ज्यादा दिक्कत है, कोई मसला नहीं, ये मुस्तहब रोजा है। इसलिए मैंने उसका दर्जा बताया कि रोजा कौन सा है, मुस्तहब। फजीलत बताई कि फजीलत कितनी बड़ी है, तो रखना चाहिए, रखे। दूसरी बात, इसका मसला ऐसा है कि अगर कोई बंदा 6 रोजे एक साथ मुसलसल रखना चाहता है तो 6 रोजे भी एक साथ रख सकता है, और अगर 6 रोजे रखना मुसलसल नहीं रखना चाहता, एक रख रहा है फिर उसके बाद 2 दिन गया, फिर एक रखता है फिर 2 दिन गया, इस तरह से रोजा रखता है, तब भी इसका मसला जायज है। शर्त यह है कि शव्वाल के महीने के अंदर, पूरे शव्वाल के महीने के अंदर रोजा रखना चाहिए। शव्वाल का महीना क्रॉस हो गया, फिर शव्वाल के नियत से अगर रोजा रखता है तो वो शव्वाल वाली फजीलत उसको मिलेगी नहीं। समझ में आ गई बात आप लोगों को। अब रमजान के खत्म होने के बाद, एक मिनट में बात खत्म कर देता हूं, 3 आमाल को जारी रखो। कितने आमाल को? 3 आमाल। बहुत आसान है, जो हर बंदा कर सकता है। सबसे पहला आमल जो मैंने बताया, कुरान करीम की तिलावत, इसको छोड़ो नहीं। जिंदगी में बरकतें आएंगी, सुकून आएंगे, राहतें आएंगी। दुनिया के शायरों का दिमाग पढ़ के देखा, एक बार मेरे रब का कुरान पढ़ के दे, मोबाइल में जितना टाइम लगा दे 10 मिनट उसको उतना भी दो, रूहानियत खत्म करने वाली चीज मोबाइल है ना, तो रूहानियत को जिंदा करने वाली चीज क्या है? कुरान, उसको भी। दूसरे नंबर पे दुआओं का एहतमाम, जितना कसरत से हम रमजान में मांगते थे, इस यकीन के साथ कि अल्लाह सुनता है, अल्लाह कबूल करता है, अल्लाह है अभी, अल्लाह अभी भी सुनता है, अल्लाह अभी भी कबूल करता है, उसी यकीन के साथ, उसी एहतमाम के साथ रमजान के बाद भी क्या करना चाहिए? तो 10 से 15 मिनट अल्लाह से मांगने का एक टाइम लगा दो, अल्लाह से मांगने का एक टाइम फिक्स कर दो, मुझे इस टाइम पे अल्लाह से बातें करना है और अल्लाह से मांगना है। इंशाअल्लाह आपकी जिंदगी के सारे मसाइल हल हो जाएंगे। बड़े से बड़े मसाइल हमारे लिए हैं, अल्लाह के लिए कुछ नहीं है, अल्लाह के लिए कुछ नहीं। इतना बड़ा कर्जा है, 30 लाख का कर्जा है, 20 लाख का कर्जा है, कैसे अदा होगा, कैसे अदा होगा? ये हमारे लिए अल्लाह से मांगो, क्या करो? अल्लाह से, اللهم اكفنا بحلال عن حرام واغننا بفضلك عن من سوا, इस दुआ का एहतमाम करो। जो बंदा इस दुआ को कसरत से पढ़ता है, पहाड़ों इतना भी अगर उसी पर, उस पर कर्जे का बोझ होगा, अल्लाह वो बोझ उसका हटा लेंगे, अल्लाह क्या करेंगे, उसका बोझ हटा लेंगे। तो दूसरे नंबर पर क्या करना है? दुआओं का एहतमाम। बोलो, पहले नंबर पे कुरान करीम की तिलावत, दूसरे नंबर पे दुआओं का एहतमाम, तीसरे नंबर पे तस्बीहात की पाबंदी। किसकी पाबंदी? तस्बीहात में अल्लाह का नाम होता है, अला बिज़िक्रिल्लाह तत्मइन्नुल क़ुलूब। 13वें पारे में अल्लाह ने कुरान में कहा है कि ए लोगो खबरदार हो जाओ, सुन लेना, दिलों का इत्मीनान जो है ना, सिर्फ और सिर्फ मेरी ही याद में। किसकी याद में? मेरी याद में। पिक्चरों में दिलों का इत्मीनान नहीं है, वो दिलों को बेचैन कर देता है। गुनाह की तासीर है, इस तरह से आग की तासीर जला देना और पानी की तासीर बुझा देना, इसी तरह गुनाह की तासीर दिल को बेचैन कर देना है, और अल्लाह को याद करने की तासीर यह है कि दिल को इत्मीनान दिलाना है। बहुत सारे लोग परेशान रहते हैं, टेंशन में, डिप्रेशन में दिल बेचैन होता है, तो अल्लाह को याद किया करें। क्या किया करें? अल्लाह की याद का इस दिल को तड़का दिया करें, फिर देखो आपके दिल में कितना मजा है। तो तीसरे नंबर पर क्या है? तस्बीहात, जो आपको याद है, सुभान अल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाहु अकबर, ला इलाहा इल्लल्लाह, मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहू ला शरीका ला, लहुल मुल्कु वलहुल हम्दु वहुवा अला कुल्ली शैइन कदीर। अल्लाह के रसूल ने फरमाया, ये जो अभी आखिर में मैंने पढ़ा, ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहू ला शरीका ला, लहुल मुल्कु वलहुल हम्दु वहुवा अला कुल्ली शैइन कदीर, अल्लाह के रसूल ने फरमाया कि जो बंदा इसको दिन भर में 100 दफा पढ़ेगा, अल्लाह पूरे रुए जमीन पर उससे ज्यादा इबादत और नेक अमल करने वाला अल्लाह किसी को लिखेंगे नहीं नामे अमल में, सिवाय उसके जो उससे ज्यादा पढ़े, सिवाय उसके जो उससे, अगर किसी ने 200 पढ़ा तो 200 पढ़ने वाला 100 से ज्यादा है, वरना 100 पढ़ने वाला और बाकी के जितने भी लोग जो भी इबादतें कर रहे हैं, वो बंदा 100 मरतबा पढ़ने वाला वो सबसे क्या होगा? आगे होगा।
तो ये तस्बीहात का जिक्रों का क्या करो, आज मार्केट में जिक्रों का माहौल बिल्कुल खत्म हो गया है। अल्लाह को पता नहीं कब याद किए थे, वही नमाज के वक्त में अल्लाहू अकबर, उसके अलावा हमारे ज़बान पे नाम आता ही नहीं। पढ़ना चाहिए, अल्लाह का नाम बार बार बोलना चाहिए, करेंगे इंशाअल्लाह।